आज हम जा रहे हैं कैंपिंग के लिए उचेरा। और देखिए रास्ते में चलते जाए थोड़ी सी ड्रिजलिंग भी होने लगी और हम लोगों ने एक जगह एक डेस्टिनेशन बनाया था जहाँ पे हम लोग सब एक जगह गैदर होंगे और उसके बाद निकलेंगे। तो हम 4 फैमिली थी और ये प्लान बनाया था एंथनी भाई ने और अच्छे से सबका लिस्ट बनी थी, किसको क्या लाना है, कैसे बनाना है, कौन कौन क्या करेगा, तो सब प्लान था। और ये हम पहुंच चुके हैं। हमने अपना जो है सामान जो है अनपैक कर दिया है, अनपैक किया, इधर उधर थक के बैठ गए हैं। इसके बाद टेंट वगैरह लगाएंगे, तैयारी चल रही है, मस्ती भी चल रही है हमारी। जो जो अपना अपना सामान लाया है सब बोल रहा है कि क्या क्या करना है। ये लाइटिंग के लिए वरुण लाया था, पूरा पेड़ पे इतनी अच्छी लाइटिंग लगाई थी रात में। हाय निशा। हाँ वरुण। और हम बस अपना गाने लगाने वाले हैं और काम चलता रहेगा, गाने भी चलते रहेंगे। तूने कन्वर्ट ले जाना है डीसी टू एसी बाद में बोला कुछ वीडियो। हाय किटी। धड़कते दिल के तराने लिए खाली म्यूजिक मुझे बजा म्यूजिक आइसक्रीम वाला तुम्हारे पास घूम रहा है, ला के रहे। हाँ ये मस्ती के नजारे हैं ऐसे में संभलना कैसा मेरी सनम तू लहराती डगरिया हो तो फिर क्यों ना चलूं मैं बहका बहका रे मेरे यार वन में ये समाई है मोहब्बत वाले प्राणी में हो चला जाता हूँ किसी की धुन में धड़कते दिल के तराने लिए तराने लिए टाइम म्यूजिक दिया तो जुगाड़ करा हुआ है, पता नहीं मेरे उसमें मैं चला लेता हूँ। मैंने जब एप्पल का एक तरीका है एप्पल को रजिस्टर करेगा। मेरी जीत तेरी जीत तेरी हार में
पर्दे के पीछे बैठी सावन बस अब थक गए थे, फिर बॉइन फायर हमने जलाया, खाने की तैयारी शुरू हुई। खाना वाना खाया फिर हम लोगों ने, चिकन, मटन करी, चावल और फिश, बहुत सारी चीज़ें हैं। फिर रात में बैठ के हम लोगों ने पिक्चर देखी। अच्छी खासी ठंडी हो रही थी, लेकिन कितने मज़े से हम लोग चुपचाप पिक्चर देख रहे हैं। मैं तो थक गई थी, तो जाके थोड़ा सा लेटी, लेकिन मुझे रात में नींद ही नहीं आई। क्या ये बात सच है कि आप हिंदुस्तान में शादी करने के लिए आई हैं? राइट, हम शादी के लिए आया। इसमें हैरानी क्या है? इतने बड़े रईस राम गोपाल बजाज की इकलौती बेटी मिस रवीना, आपने तो पूरी दुनिया घूमी है, फिर आपने हिंदुस्तान को ही शादी के लिए क्यों चुना? हिंदुस्तान के लड़कों को। और तुमको लगता है कि मैडम आपने कुछ बोला तो नहीं? मुझे तो नींद आई नहीं। फिर रात में फिर 3:30-4 बजे उठ के बाहर निकल के आई, देखा कैसा लग रहा है। सब शांति थी, सब सो रहे थे। अगल बगल और भी टेंट लगे थे, सब सो रहे थे। फिर मैं 5:30 बजे फिर उठी, फिर देखा, अब देखो कैसा लग रहा है बाहर, कैसा मौसम, बड़ा सुहावना। चिड़िया की आवाज़ भी आ रही थी सुबह सुबह। बहुत पीसफुल था, बहुत अच्छा लग रहा था। मन कर रहा था बैठ के देखते रहो, सुनते रहो। थोड़ी देर बाद सब उठे, फिर चाय वाय बनी। अभी उठ गए, देखिए चाय चढ़ गई है। ये सुबह की मॉर्निंग ब्रेड टी बन रही है, उसके बाद दूसरी बार बनेगी ब्रेकफास्ट के साथ, जब हम ब्रेड और ऑमलेट खाएंगे तब फिर चाय बनेगी। 2-3 बार चाय बनी भाई। ये देखिए चाय सा हो रही है, अब तैयारी चल रही है ब्रेकफास्ट की हमारी। ये ऑमलेट जो है तैयारी चल रही है, ऑमलेट बनाया जा रहा है। कोई ये ब्रेड जैम भी खाया जा रहा है। बहुत बढ़िया नाश्ता था, बहुत बढ़िया ये वाला ट्रिप रहा। चाय। चलो भाई, पैकिंग शुरू हो गई है। 11 बज रहा था, अब ने का पैकिंग करते करते 1 घंटा लगेगा। पैकिंग शुरू करी। चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट टाइम पे। एंथोनी भाई थैंक यू, बहुत अच्छा विजिट रहा हमारा ये वाला ट्रिप। और फिर नेक्स्ट जो बनेगा वो भी अच्छा ही बनेगा। चलिए भाई, थैंक यू। चलो सी यू अगेन। थैंक यू सभी को। बाय बाय।